just Abhishek Goyal and you put an entry, you will find how great and how wonderful articles he has written. He hails from Bundi, and this morning I have been saying it to everyone. Let's come together and ensure that someone who comes from a tier 2, tier 3 city, there's always butterflies in the stomach. They always prepare things so well so that they could do or outperform every other thing. I'm sure even without listening his lecture, because I have heard a lot before, I'm sure you all will be benefited by it. Thank you so much, Abhishek ji, from traveling from almost 500 kilometers away, or probably more. You've traveled a day prior for this particular session. We are thankful for your gracious presence. The dais is yours after Abhishek ji formally welcomes you with his introduction. Thank you so much. Prior to setting up his own practice in the field of income tax and GST, he worked as senior associate in Chir Amrit Law Chambers, Jaipur, a leading full-service law firm of Rajasthan, and looked after independently corporate law, income tax, search cases, appeal proceedings, proceedings before settlement, commission, merger and demerger, appearance before CIT and ITAT, due diligence, etc. He has an experience of more than 12 years in the field of corporate law, income tax and GST. He is a life member of All India Federation of Tax Practitioners, along with being a member of Chamber of Tax Consultants. He has to his credit 25 published articles today on various matters in the leading professional journals of India, like Corporate Professionals Today, Taxman, Goods and Services Tax Cases, CAClubIndia.com, Taxman.com, NIRC Newsletter, etc. He is also currently a member of Research and Publication Committee, NIRC ICSI, and member of Editorial Board, ICSI Newsletter, NIRC Newsletter. We welcome you, sir, and the podium and audience is all yours. समझना जरूरी है आप यूएस में जाएं उससे पहले कि आपकी सप्लाई कब इंटरेस्ट रेट होगी और कब इंटरेस्ट रेट होगी और इस संबंध में हमें क्या देखना है. हमें दो चीजें देखनी है. सबसे पहले लोकेशन ऑफ सप्लायर एंड देन वी विल टेक इनटू अकाउंट द प्लेस ऑफ सप्लायर. इन दिस कॉन्टेक्स्ट लेट मी टेक यू टू सेक्शन 7 ऑफ द आईजीएसटी एक्ट व्हिच सेज दैट अ सप्लायर वुड बी इंटरस्टेट वेयर लोकेशन ऑफ सप्लायर and place of supply are in two different states or union territories. Similarly, section 8 of the IGST Act lays down that a supplier would be intrastate if location of supplier and place of supply are in the same state or union territory. So, as we have seen, the POS provisions are relevant for the purpose of determination of whether a supply constitutes intra or interstate. That's very important. From the government's perspective, determination of place of supply correctly is important for the purpose of ensuring that the SGST component flows correctly to the concerning state where ultimately the goods and services are consumed. Because we know that GST is a destination-based consumption tax. The concept of place of supply is based on this characteristic of GST, which enables the flow of SGST component to the state where the goods and services are ultimately consumed. Yani jis state mein ultimately aapki goods and service consume ho rahi hai us state ko SGST ka component flow hona chahiye. Ye place of supply ki dharna hai aur isi characteristics ko dhyan mein rakhte hue GST mein place of supply ko design kiya gaya hai. Let's take an example to understand the basic concept of place of supply. There is a supplier registered at Delhi. He receives an order for supply of certain goods from a recipient who is registered in the state of Maharashtra. Now, as per the contract between the two of them, goods are to be transported from Delhi to Maharashtra. So, what will be the POS in this case? Keeping in view the provisions of section 7 and 8, how will you determine whether it's an interstate or intrastate supply so far as the supplier is concerned? That's my question to you. Interstate. Okay. And how have you determined that? You have aapne dekha ki location of supplier kahan par hai aur place of supply kahan par hai.
यहाँ पर लोकेशन ऑफ सप्लाई दिल्ली में, बिकॉज सप्लायर का जो ओरिजिन स्टेट है वो दिल्ली है. एंड प्लेस ऑफ सप्लाई कहाँ पर होगा? इट शैल बी द प्लेस वेयर डिलीवरी ऑफ गुड्स टर्मिनेट्स फॉर द पर्पस ऑफ सप्लाई टू द रेसिपिएंट. डिलीवरी ऑफ गुड्स कहाँ टर्मिनेट हो रही है? महाराष्ट्र में. तो हमने देखा कि हमारे दो कॉन्सेप्ट थे, एक तो लोकेशन ऑफ सप्लाई और प्लेस ऑफ सप्लाई. लोकेशन ऑफ सप्लाई दिल्ली में है, प्लेस ऑफ सप्लाई महाराष्ट्र है, क्योंकि वहां पर डिलीवरी हो रही है गुड्स की. तो दोनों डिफरेंट स्टेट्स में होने की वजह से दिस इज एन इंटर स्टेट सप्लाई. अकॉर्डिंगली आईजीएसटी विल बी लेविड. नाउ हैविंग अंडरस्टूड द बेसिक कॉन्सेप्ट, नाउ लेट मी टेल यू द कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ इनकरेक्ट डिटरमिनेशन ऑफ पीओएस प्रोविजन अंडर जीएसटी. व्हाट यू विल बी मिसिंग आउट इफ यू आर नॉट स्टडिंग पीओएस प्रॉपरली. इन द एब्सेंस ऑफ करेक्ट अंडरस्टैंडिंग एंड डिटरमिनेशन ऑफ पीओएस प्रोविजन अंडर जीएसटी, वी मे एंड अप पेइंग टैक्स अंडर रॉन्ग हेड. In that case, while your liability to pay tax under the correct head remains intact, you will find it difficult to claim refund of wrongly paid tax. Suppose अगर आपकी कोई supply actually में interstate थी, लेकिन आपने misinterpretation किया और उसको intrastate मानते हुए उसपे CGST और SGST levy कर दिया, तो उस case में consequence ये होगा कि आप पर कभी scrutiny assessment होता है तो आपकी जो आईजीएसटी पे करने की लाइबिलिटी थी वो तो इंटैक्ट रहेगी, यानी फिर भी आपको आईजीएसटी पे करना पड़ेगा और दैट टू विद इंटरेस्ट. और साथ में आपने जो सीजीएसटी और एसजीएसटी वाले हेड में रॉन्गली पे कर दिया टैक्स, उसको रिफंड कराना भी आपके लिए मुश्किल होगा, बिकॉज वी नो दैट जीएसटी रिफंड इज नॉट दैट इजी. अभी हालांकि जीएसटी पोर्टल पर एक नया ऑप्शन कुछ टाइम पहले PMT 09 के रूप में आया है, और PMT 09 में उन्होंने फैसिलिटी दी है कि यू कैन ट्रांसफर द बैलेंस लाइंग इन योर ई कैश ट्रेजर from one head to another or from one subhead to another. But वो भी आपके rescue के लिए तभी आएगा जब तक आपके e-cash ledger में कोई credit balance लाए करता है. अगर आप already उस e-cash ledger को use करते हुए GSTR 3B से उसको set off कर चुके हो, तो फिर आपके लिए वो भी option available नहीं रहेगा. So we now have a broad understanding of relevance of POS in GST. Let's now move on to the provisions for determination of place of supply in case of goods domestic transactions. इसके जो रेलिवेंट प्रोविजंस हैं वो हमें सेक्शन 10 ऑफ द आईजीएसटी एक्ट में मिलते हैं. सेक्शन 10 ऑफ द आईजीएसटी एक्ट इज डिवाइडेड इनटू टू सबसेक्शंस. सेक्शन 10 टू सबसेक्शंस में डिवाइडेड है. सबसेक्शन 1 इज फर्दर सब डिवाइडेड इनटू 5 क्लॉजेस एंड ईच क्लॉज इज कवरिंग अ सेपरेट ट्रांजैक्शन, अ सेपरेट सिचुएशन फॉर डिटरमिनेशन ऑफ प्लेस ऑफ सप्लाई इन केस ऑफ गुड्स फॉर डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस. लेट्स नाउ डील विद ईच ऑफ द क्लॉजेस वन बाय वन. सबसे पहले बात करते हैं क्लॉज ए की. व्हाट डज क्लॉज ए ऑफ सबसेक्शन 1 ऑफ सेक्शन 10 टेल्स अस? इट सेज वेयर द सप्लाई इन्वॉल्व्स मूवमेंट ऑफ गुड्स आइदर बाय द सप्लायर और बाय द रिसिपिएंट और बाय एनी अदर पर्सन, द प्लेस ऑफ सप्लाई ऑफ सच गुड्स शैल बी द लोकेशन ऑफ द गुड्स एट द टाइम एट विच द मूवमेंट ऑफ गुड्स टर्मिनेट्स फॉर डिलीवरी टू द रिसिपिएंट. So this clause is applicable only when the supply involves movement of goods. जिस supply में movement of goods हो रहा है वहां पर ये clause applicable होगा. अब ये जो movement of goods है वो किसके द्वारा cause किया जाता है? Supplier के द्वारा, recipient के द्वारा या any other person के द्वारा. इस केस में हम place of supply कैसे determine करेंगे? इस केस में place of supply shall be the place where the movement of goods terminates for the purpose of delivery to the recipient. Let's take an example to understand this provision. Mr. A, registered in Delhi, sold some goods to Mr. B, who is registered in the state of Rajasthan. Goods were transported by Mr. A to place of business of Mr. B in Jaipur, Rajasthan. This example mein, Mr. A GST mein registered in Delhi mein. और मिस्टर बी जो है राजस्थान में रजिस्टर्ड है. एज पर द कॉन्ट्रैक्ट गुड्स आर टू बी ट्रांसपोर्टेड बाय मिस्टर ए टू मिस्टर बी इन जयपुर राजस्थान. अब इस केस में सेक्शन 10(1)(a) के अकॉर्डिंग पीओएस क्या होगा? यहाँ पर प्लेस ऑफ सप्लाई विल बी द प्लेस वेयर द डिलीवरी टर्मिनेट्स फॉर द पर्पस ऑफ सप्लाई टू द रेसिपिएंट. यहाँ पर जो गुड्स ट्रांसपोर्ट की जा रही है वो दिल्ली टू जयपुर यानी राजस्थान की जा रही है, तो राजस्थान में जाकर गुड्स की डिलीवरी टर्मिनेट हो रही है. तो यहाँ पर सेक्शन 10(1)(a) और मूवमेंट ऑफ गुड्स भी यहाँ पर इन्वॉल्व है. मूवमेंट ऑफ गुड्स किसके द्वारा किया जा रहा है? सप्लायर के द्वारा. तो सेक्शन 10(1)(a) में मूवमेंट ऑफ गुड्स होना चाहिए और वो मूवमेंट ऑफ गुड्स या तो सप्लायर, रेसिपिएंट या एनी अदर पर्सन द्वारा हो सकता है.
ये तो पहला एक सिनेरियो हो गया जहां पर सेक्शन 10(1)(a) की बेसिक अंडरस्टैंडिंग आती है. लेट्स चेंज द सिनेरियो टू अंडरस्टैंड अनदर एंगल ऑफ द प्रोविजन. अब इसी एग्जांपल को हम दूसरे एंगल से देखते हैं. दिस टाइम मिस्टर बी कम्स टू दिल्ली एट बिजनेस प्लेस ऑफ मिस्टर ए. अब इस बार क्या होता है कि मिस्टर बी जो राजस्थान में रजिस्टर्ड है वो खुद मिस्टर ए के बिजनेस प्लेस पे दिल्ली में आते हैं और वहां से वो गुड्स फैक्ट्री गेट से ही अपने साथ परचेज कर लेते हैं. और यहाँ पर इस बार जो ट्रांसपोर्ट अरेंज किया जाएगा फ्रॉम दिल्ली टू जयपुर वो मिस्टर ए द्वारा नहीं बल्कि मिस्टर बी द्वारा किया जाएगा. नाउ द क्वेश्चन अराइजेस कि सिंस द गुड्स हैव बीन डिलीवर्ड बाय मिस्टर ए टू मिस्टर बी इन दिल्ली इटसेल्फ दैट इज एट फैक्ट्री गेट वेदर द सप्लाई इज इंट्रा और इंटर एंड वेदर मिस्टर ए शुड बी चार्जिंग आईजीएसटी और यूटीजीएसटी. What should be the place of supply so far as Mr. A is concerned? क्योंकि यहाँ पर कस्टमर डायरेक्ट फैक्ट्री गेट से ही गुड्स को कैरी करके ले जा रहा है. क्या यहाँ पर मूवमेंट ऑफ गुड्स इन्वॉल्व है? Why it is IGST? How do you say that? How do you say that? Who is supply? Who's causing movement in here in this case? Yes, it's correct. Here, it will continue to be an interstate supply for Mr. A because the movement is caused by the recipient himself, and therefore Section 10(1)(a) will continue to apply, and Mr. A will be charging IGST, even though Mr. B is coming to his business place only to purchase the goods. Now, let's expand this applicability of this provision. Cases where supply of goods is made to an unregistered person, commonly referred to as B2C recipient in GST. एक एग्जाम्पल लेते हैं और B2C ट्रांजेक्शन के केस में सेक्शन 10(1)(a) की एप्लीकेबिलिटी कैसे होगी उसे देखते हैं. सपोज आई एम एन अनरजिस्टर्ड पर्सन, आई ट्रेवल टू सूरत गुजरात फॉर परचेज ऑफ ज्वेलरी एज सूरत इज फेमस फॉर जेम्स एंड ज्वेलरी. आई परचेज ज्वेलरी फ्रॉम द शोरूम एट सूरत एंड टेक बैक द ज्वेलरी विथ मी to my home state that is Rajasthan. Now, in this case, since I am an unregistered person, what shall be the place of supply? So far as the registered dealer of Gujarat is concerned. अब गुजरात का जो registered dealer है वो इस केस में अगर मुझे billing करेगा ये देखते हुए कि मैं एक unregistered person हूँ और मैं उसके showroom पे आया सूरत गुजरात में और वो सूरत गुजरात में registered है लेकिन मैं registered नहीं हूँ, मैं एक unregistered person हूँ और मैंने ज्वेलरी में अपने साथ लेके गया अपने होम स्टेट राजस्थान में, तो यहाँ पर क्या ट्रांजेक्शन है? क्या यहाँ पर आईजीएसटी लगेगा या सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा? अब यहाँ पर थोड़ा सा चेंज है जो मैंने आपको प्रोविजन बताया था इसलिए मैंने बीटूसी की बात की. बीटूसी के केस में आपको ये ध्यान रखना है कि जो हमारा प्लेस ऑफ सप्लाई है यहाँ पर सबसे ज्यादा मिस इंटरप्रिटेशन होने का चांस रहता है. अगर हम इसी ट्रांजेक्शन को अभी जो मैंने पिछला एग्जाम्पल दिया था जहां पर हमारे जो रेसिपियंट थे मिस्टर बी वो एक बी टू बी पर्सन थे, अगर वहां से इक्वेट करेंगे तो आपको लगेगा कि ये आईजीएसटी होना चाहिए, मगर इसमें एक वेरिएशन है क्योंकि यहाँ पर जो रेसिपिएंट है वो एक अनरजिस्टर्ड पर्सन है. तो यहाँ पर ये समझिए कि बी टू सी पर्सन के केस में करेक्ट पीओएस का जो डिटर्मिनेशन है वो डिपेंड करेगा कि क्या टैक्स इनवॉइस में क्या एड्रेस मेंशन किया गया है. अगर एड्रेस फॉर डिलीवरी टैक्स इनवॉइस में राजस्थान मेंशन किया हुआ है अलोंग विद स्टेट कोड तब आईजीएसटी लगाया जाएगा. एंड इन केस टैक्स इनवॉइस मेंशंस डज नॉट मेंशन द एड्रेस फॉर डिलीवरी तो फिर आप सीजीएसटी और एसजीएसटी एप्लीकेबल करेंगे. दिस इज फॉर बी2सी ट्रांजैक्शन अंडर सेक्शन 10(1)(a) माइंड यू. और इसके साथ ही मैं आपका ध्यान रूल 46 की तरफ भी ले जाना चाहूंगा जो ये मैंडेट करता है कि बी2सी ट्रांजैक्शन के केस में सप्लायर को अपनी टैक्स इनवॉइस में स्टेट कोड के साथ कंप्लीट एड्रेस दिया जाना जरूरी है अगर जो ट्रांजेक्शन वैल्यू ऑफ गुड्स है वो 50,000 से एक्सीड करती है. तो अगर हमारे इस एग्जांपल में अज्यूम करते हैं कि मैं जो ज्वेलरी मैंने परचेज की है एज एन अनरजिस्टर्ड पर्सन वो 50,000 से ज्यादा की वैल्यू की है तो इस रूल के अकॉर्डिंग जो सप्लायर हमारा गुजरात का उसको टैक्स इनवॉइस में कंप्लीट एड्रेस मेंशन करना पड़ेगा मेरा राजस्थान का अलोंग विद स्टेट स्टेट कोड एंड अकॉर्डिंगली आईजीएसटी शैल बी लेवी. तो आप ये डिफरेंस समझ गए होंगे कि जहां पर बी टू सी ट्रांजेक्शन आता है वहां दो सिचुएशन हो सकती है. पहला
जहाँ आपकी टैक्स इनवाइस में प्लेस ऑफ डिलीवरी का एड्रेस मेंशन नहीं है और जहाँ आप प्लेस ऑफ डिलीवरी का एड्रेस मेंशन करते हैं। और इसको आप इस तरह भी समझ सकते हैं कि रूल 46 को अगर आप इसके साथ जोड़ के देखें तो रूल 46 के अकॉर्डिंग हम ये भी कह सकते हैं कि अप टू 50,000 वैल्यू तक की जो गुड्स है हमारी उसमें हम प्लेस ऑफ डिलीवरी में अगर अनरजिस्टर्ड पर्सन का स्टेट कोड नहीं भी मेंशन करते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन 50,000 से ज्यादा होते ही हमें रूल 46 फॉलो करना पड़ेगा। बहुत कम लोगों को इस बात की जानकारी होती है, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोविजन है क्योंकि आगे चलकर अगर कभी कोई स्क्रूटनी असेसमेंट में केस आता है तो यू विल फाइंड योरसेल्फ इन ट्रबल। और मैं अगर इसको ईवे बिल के साथ भी लिंक करूं, हालांकि ज्वेलरी के केस में ईवे बिल मैंडेट नहीं बनाया जाता, लेकिन जस्ट फॉर आवर अंडरस्टैंडिंग ईवे बिल जैसा कि हमें मालूम है 50,000 से अबव वैल्यू पर हमें ईवे बिल जनरेट करना पड़ता है। तो अगर गुजरात वाला जो सप्लायर है वो 50,000 से ज्यादा पर ईवे बिल जनरेट करेगा तो उस केस में भी उसे मेरा एड्रेस तो मेंशन करना ही पड़ेगा, अदरवाइज ईवे बिल जनरेट नहीं होगा। एंड वंस ही डज दैट इन ईवे बिल सिस्टम विल ऑटोमेटिकली चार्ज IGST। तो आई होप दैट दिस प्रोविजन इज क्लियर। With this, let's move on to Clause B of Section 10(1)(b). Section 10(1). अब हम Clause B की तरफ जाते हैं। Clause B क्या कहता है? It says that where the goods are delivered by the supplier to a recipient or any other person on the direction of a third person, whether acting as an agent or otherwise, before or during movement of goods, it shall be deemed that said third person has received the goods and the place of supply of such goods shall be the principal place of business of that person. ये रूल ये कहता है कि अगर कभी ऐसा होता है कि गुड्स डिलीवर की जाती हैं सप्लायर के द्वारा किसी भी रेसिपिएंट को या किसी और पर्सन को, लेकिन किसी थर्ड पर्सन के डायरेक्शन पर, और थर्ड पर्सन के डायरेक्शन पर अगर किसी और पर्सन को गुड्स डिलीवर की जाती हैं तो उस केस में जो थर्ड पर्सन जिसने डायरेक्शन दिया है ही शैल बी डीम्ड टू हैव रिसीव्ड द गुड्स एंड अकॉर्डिंगली जो उस थर्ड पर्सन का लोकेशन ऑफ बिजनेस है वो ही प्लेस ऑफ बिजनेस होगा। ये ट्रांजेक्शन जनरली हम लोग बिल टू शिप टू के केस में देखते हैं, जैसे कई बार कमर्शियल ट्रांजेक्शन इस तरह के होते हैं कि इसको अभी हम एग्जांपल से भी क्लियर करेंगे कि कभी ऐसा होता है कि जो मेन रेसिपिएंट है उसको कहीं से ऑर्डर मिल जाता है सेम गुड्स का, तो वो अपनी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को बचाने के लिए अपने मेन सप्लायर को इंस्ट्रक्ट कर देता है कि ये गुड्स मेरे पास डिलीवर ना करके आप मेरे फलाना क्लाइंट्स को या फलाना कस्टमर को वहां पर डिलीवर कर दें। तो उस केस में ईवी बिल जनरेट करते समय बिल टू शिप टू ट्रांजेक्शन का यूज होता है। बिल टू शिप टू का मतलब ये है कि आपने बिलिंग तो की एक्स पर्सन को और जो माल की डिलीवरी यानी शिपिंग की है, ट्रांसपोर्टेशन की है, वो मिस्टर वाई को किया ऑन द इंस्ट्रक्शन ऑफ मिस्टर एक्स। तो इस केस में जो इंस्ट्रक्शन मिस्टर एक्स से मिला है तो मिस्टर एक्स विल बी डीम टू बी रिसीव द गुड्स एंड अकॉर्डिंगली मिस्टर एक्स का जो प्लेस ऑफ लोकेशन होगा वही प्लेस ऑफ सप्लाई होगा। इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज मिस्टर रेड्डी रजिस्टर्ड है चेन्नई तमिलनाडु में, रिसीव्स एन ऑर्डर फॉर सप्लाई ऑफ सर्टेन गुड्स फ्रॉम मिस्टर मोरे हु इज रजिस्टर्ड इन मुंबई महाराष्ट्र। फर्स्ट लेग ऑफ ट्रांजेक्शन ये है कि मिस्टर रेड्डी जो चेन्नई तमिलनाडु में रजिस्टर्ड है उनको मिस्टर मोरे जो महाराष्ट्र में रजिस्टर्ड है उनसे सर्टेन गुड्स को सप्लाई करने का एक ऑर्डर मिलता है। लेकिन बिफोर मूवमेंट ऑफ गुड्स, इससे पहले की गुड्स का मूवमेंट होता, मिस्टर मोरे इंस्ट्रक्टेड मिस्टर रेड्डी टू डिलीवर द गुड्स टू बिजनेस प्लेस ऑफ मिस्टर कामले एट पुणे महाराष्ट्र। यहाँ पर गुड्स का मूवमेंट होने से पहले मिस्टर मोरे ने मिस्टर रेड्डी को इंस्ट्रक्ट किया कि गुड्स की डिलीवरी मुंबई में ना होकर मिस्टर कामले के बिजनेस प्लेस जो कि पुणे महाराष्ट्र में है वहां पर हो जाए। ऐसा इसलिए क्योंकि मिस्टर मोरे को एक कॉन्ट्रैक्ट मिला है मिस्टर कामले से उन्हीं गुड्स का, तो मिस्टर मोरे चाहते हैं कि गुड्स डायरेक्टली पुणे महाराष्ट्र में डिलीवर हो, मुंबई में वो डिलीवरी लेना नहीं चाहते। तो इस केस में POS क्या होगा, प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होगा? देखिए यहाँ पर हमें ये चीज समझनी होगी, इस एग्जांपल को, इस प्रोविजन को हमें डिटेल में समझना होगा। यहाँ पर दो सेपरेट ट्रांजेक्शन है, टू सेपरेट ट्रांजेक्शन आर कवर्ड इन दिस पर्टिकुलर एग्जाम्पल, और वो कैसे है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ पर दो कॉन्ट्रैक्ट है, एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ मिस्टर रेड्डी ऑफ चेन्नई और मिस्टर मोरे ऑफ मुंबई के बीच में, दूसरा कॉन्ट्रैक्ट हुआ है मिस्टर मोरे और मिस्टर कामले के बीच में। अकॉर्डिंगली यहाँ पर दो टैक्स इनवॉइसेस हैं, ध्यान रखें एक टैक्स इनवॉइस नहीं है, यहाँ पर दो टैक्स इनवॉइस है। कैसे? एक टैक्स इनवॉइस इशू की जा रही है मिस्टर रेड्डी से मिस्टर मोरे को जो कि एक मेन सप्लायर है, और दूसरी टैक्स इनवॉइस जाएगी मिस्टर मोरे से मिस्टर कामले को।
बिकॉज ऑफ द प्रीविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। अब यहाँ पर जो थर्ड पर्सन है वो कौन है, मोरे, क्योंकि मोरे ने ही इंस्ट्रक्ट किया है रेड्डी को कि गुड्स को डिलीवर किया जाए कामले की बिजनेस प्लेस पर। अब चूंकि यहाँ पर दो सेपरेट ट्रांजेक्शन है इसलिए प्लेस ऑफ सप्लाई भी हम इन दोनों सेपरेट ट्रांजेक्शन में डिफरेंटली समझेंगे, और यहाँ पर एक ही ट्रांजेक्शन में दो अलग अलग सेक्शन इन्वॉल्व होंगे। वो कैसे होंगे कि सपोज अगर मिस्टर मोरे, अब अगर हम सबसे पहले मिस्टर रेड्डी की बात करते हैं कि फॉर मिस्टर रेड्डी ऑफ चेन्नई व्हाट विल बी द प्लेस ऑफ सप्लाई, अगर हम यहाँ पर मिस्टर मोरे रेड्डी को लेके चलते हैं, इफ ही इज जनरेटिंग द ईवे बिल ही शैल मेक यूज ऑफ बिल टू शिफ्ट टू ट्रांजेक्शन वेयर ही विल बी शोइंग बिल टू अंडर जीएसटी नंबर ऑफ मिस्टर मोरे एंड शिफ्ट टू एट बिजनेस प्लेस ऑफ मिस्टर कामले। So, going by the principle emerging out of section 101B, transaction would be an interstate transaction from the point of view of Mr. Reddy of Chennai. क्योंकि Mr. Reddy के point of view से place of supply क्या होगा? Mumbai. Mumbai क्यों होगा? Why do I say that? Because of provisions of section 101B. Section 101B क्या कहता है? कि अगर किसी third person के instruction पर goods को रेसिपिएंट के अलावा किसी और पर्सन को डिलीवर की जा रही है तो दैट थर्ड पर्सन शैल बी डीम्ड टू बी रिसीव द गुड्स एंड अकॉर्डिंगली उनका जो प्लेस ऑफ सप्लाई लोकेशन होगा वही हमारा पीएस होगा। तो अगर चेन्नई वाले मिस्टर रेड्डी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो प्लेस ऑफ सप्लाई उनके लिए मुंबई होगा, क्योंकि यहां पर मिस्टर मोरे शैल बी डीम्ड टू हैव रिसीव्ड द गुड्स। अब उसके बाद हम सेकंड ट्रांजेक्शन पे चलते हैं। यहाँ पर ही थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा कि ये थोड़ा इंटरेस्टिंग है। जब हम दूसरे कॉन्ट्रैक्ट की बात करते हैं यानी मिस्टर मोरे ऑफ मुंबई एंड मिस्टर कामले ऑफ पुणे, तो अब मिस्टर मोरे जो है वो कामले के लिए टैक्स इनवॉइस इशू करेंगे। पहला ट्रांजेक्शन तो हमने समझ लिया, फर्स्ट लेग ऑफ ट्रांजेक्शन। अब जब वो मिस्टर कामले को टैक्स इनवॉइस इशू करेंगे तो उस केस में पीओएस क्या होना चाहिए? हम बात कर रहे हैं मिस्टर मोरे की, तो उसी पॉइंट ऑफ व्यू से आप सोचिएगा। यस, अब यहां पर अगर हम प्रोविजंस की बात करें तो इस वाले ट्रांजेक्शन में सेक्शन 101A एप्लीकेबल है ना कि सेक्शन 101B। फर्स्ट लेग ऑफ ट्रांजेक्शन में सेक्शन 101B एप्लीकेबल था। जब हम बात करते हैं मिस्टर मोरे टू मिस्टर कामले की, देन द प्रोविजंस ऑफ सेक्शन 101A विल बी एप्लीकेबल। सेक्शन 101A में जहां पर मूवमेंट ऑफ गुड्स होता है और जहां पर मूवमेंट ऑफ गुड्स टर्मिनेट हो रहा है वही हमारा प्लेस ऑफ सप्लाई है। तो इस केस में जब मिस्टर मोरे की बात करेंगे तो प्लेस ऑफ सप्लाई कहां होगा? पुणे, महाराष्ट्र। देन अकॉर्डिंगली इट विल बी अ इंट्रास्टेट ट्रांजेक्शन फॉर मिस्टर मोरे, बिकॉज सिंपल रीजन है कि यहां पर गुड्स की डिलीवरी जो टर्मिनेट हो रही है वो महाराष्ट्र स्टेट में ही हो रही है। गुड्स चली थी चेन्नई से, जब चेन्नई से लोड हुई थी, लेकिन गुड्स की डिलीवरी कहां पर हो रही है? पुणे, महाराष्ट्र में। सो अकॉर्डिंगली जब मिस्टर मोरे हमारे इस एग्जाम्पल में टैक्स इनवॉइस रेज करेंगे मिस्टर कामले को, तो वो एक इंट्रास्टेट ट्रांजेक्शन होगा एंड अकॉर्डिंगली सीजीएसटी एंड एसजीएसटी विल बी लेवीएबल। सो दिस interplay between subclause A and B in the same transaction needs to be understood carefully so that we may advise our clients appropriately. Let's now move on to next clause, that is clause C of section 101. It says that where supply does not involve movement of goods, the POS shall be the location of goods at the time of delivery to the recipient. अभी हमने जो clause A और clause B देखा उसमें common बात थी कि कहीं ना कहीं उसमें मूवमेंट ऑफ गुड्स इन्वॉल्व था, लेकिन अभी जो क्लॉज सी आ रहा है ये स्पेसिफिकली उन केसेस को कवर करता है जहां पर सप्लाई डज नॉट इन्वॉल्व मूवमेंट ऑफ गुड्स। यहां पर मूवमेंट ऑफ गुड्स इन्वॉल्व नहीं है, ऐसे केसेस कौन से हो सकते हैं जहां पर गुड्स को जैसा है वैसा है बेसिस पर, यानी कि एज इज वेयर इज बेसिस पर परचेज किया जाता है। सपोज गुड्स आर परचेज डायरेक्टली फ्रॉम द गोडाउन एंड आर कंज्यूम विद इन द सेम स्टेट, या फिर अगर आप सपोज करें कि आप न्यू दिल्ली में रजिस्टर्ड हैं और मुंबई महाराष्ट्र में आप कोई ब्रांच ऑफिस अपना ओपन कर रहे हैं, वहां पर आपने ब्रांच ऑफिस ओपन करने के लिए ऑफिस स्पेस को परचेज किया है और वो ऑफिस स्पेस फर्निश्ड ऑफिस स्पेस है यानी विद फर्नीचर। सो यू आर नॉट मूविंग द फर्नीचर, यू आर जस्ट टेकिंग द ऑफिस स्पेस एज इट्स वेयर इज बेसिस। सो यहां पर वो सेक्शन 101C एप्लीकेबल होगा एंड अकॉर्डिंगली प्लेस ऑफ सप्लाई shall be the place where the goods were lying at the time of delivery to the recipient. I hope this is clear. Let's now move on to clause D of section 101.
दिस क्लॉज डील्स विद पीओएस इन केस ऑफ गुड्स व्हिच आर सब्जेक्ट टू असेंबली और इंस्टॉलेशन एट साइट. कुछ गुड्स ऐसी होती हैं जो कि सब्जेक्ट टू असेंबली या इंस्टॉलेशन होती हैं, जैसे सपोज हम एक कॉमन सा एग्जांपल ले लें, एसी की फिटिंग होना, एलईडी वगैरह की फिटिंग होना, तो जहां पर किसी भी गुड्स का असेंबली या इंस्टॉलेशन होना है वहां पर क्लॉज डी एप्लीकेबल होगा. और क्लॉज डी के अकॉर्डिंग प्लेस ऑफ सप्लाई शैल बी द प्लेस ऑफ सच इंस्टॉलेशन और असेंबली. देन meaning thereby that where the goods are subject to installation or assembly, then the POS shall be the place where such installation or assembly has been done. Say for example, Mr. A registered in New Delhi, receives an order for installation and fitting of firefighting equipments and electrical cables from Mr. B. Mr. A or Mr. B, dono New Delhi mein registered hain. मिस्टर बी ने एक कॉन्ट्रैक्ट दिया है मिस्टर ए को फायर फाइटिंग इक्विपमेंट्स को असेंबल करने का, और वो फायर फाइटिंग इंस्ट्रूमेंट्स उनकी जो फैक्ट्री है चेन्नई में वहां पर असेंबल की जानी है. तो इस केस में पीओएस क्या होगा अगर हम चेन्नई होगा, बिकॉज हमारा सब क्लॉज डी है वो कहता है कि प्लेस ऑफ व्हेन द गुड्स आर सब्जेक्ट टू असेंबली और इंस्टॉलेशन, देन प्लेस ऑफ सप्लाई शैल बी द प्लेस वेयर सच इंस्टॉलेशन और असेंबली हैज बीन डन. तो यहां पर प्लेस ऑफ सप्लाई चेन्नई होगा. आप इसको इस तरह भी समझ सकते हैं कि अभी तक हमने जितना भी फ्लो पीओएस का देखा है, तो आपने एक कॉमन चीज देखी होगी कि अभी तक हम लोग डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स को ही लेके चल रहे हैं. कंजम्पशन जहां पर हो रहा है, जहां पर डेस्टिनेशन है वहां पर लेके चल रहे हैं. तो अभी तक हमारा यहाँ, अगर हम उस चीज को यहाँ भी एप्लीकेबल करें, एक सिंपल सा लॉजिक हम लगा के चले, तो गुड्स कहाँ पर कंज्यूम हो रही है, चेन्नई में कंज्यूम हो रही है, तो ऑब्वियसली जो कंज्यूमिंग स्टेट है उसको एसजीएसटी का शेयर मिलना चाहिए, एंड अकॉर्डिंगली यहाँ पर प्लेस ऑफ सप्लाई चेन्नई होगा. अगर प्लेस ऑफ सप्लाई चेन्नई होगा तो मिस्टर ए को जो बिलिंग करनी है वो आईजीएसटी बिलिंग होगी, इवन दो बोथ पर्सन आर लोकेटेड इन दिल्ली ओनली. इसी तरह बात करते हैं हम क्लॉज ई की. अब क्लॉज ई में अकॉर्डिंग टू क्लॉज ई ऑफ सेक्शन 10(1) where the goods are supplied on board a conveyance such as a vessel, aircraft, train, motor vehicle, the place of supply shall be the location at which such goods are taken on board. Section 10(1)(e) का रूल एयरक्राफ्ट, मोटर व्हीकल, ट्रेन, जो जो कन्वेंसेस होती है उनसे रिलेटेड है. और वही कहता है कि जहां पर ऑन बोर्ड अगर कोई गुड्स सप्लाई की जाती है तो प्लेस ऑफ सप्लाई शेल बी द लोकेशन एट विच सच गुड्स आर टेकन ऑन बोर्ड, जहां से वो गुड्स ऑन बोर्ड यानी कि लोड की जाती है. इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं. Mr. C of Chennai supplied goods to Messrs. Jet Airways of Chennai. एक फ्लाइट है Jet Airways की और Jet Airways चेन्नई में रजिस्टर्ड है. उनकी जो फ्लाइट है वो दिल्ली टू मुंबई ऑपरेट कर रही है और Mr. C चेन्नई में रजिस्टर्ड है. गुड्स लोड की जाती है इन द एयरक्राफ्ट एट दिल्ली. दिल्ली से एयरक्राफ्ट में गुड्स को लोड किया जाता है. तो इस केस में POS क्या होगा? दिल्ली, दैट इज अंडर सेक्शन 10(1)(e). The place from where the goods are on board a conveyance, that is loaded in the conveyance, shall be taken to be the place of supply. So, इस translation में भी आप देख रहे हैं कि जो Mr. C है और Jet Airways है, both are registered in Chennai, but since the goods are loaded in the aircraft at Delhi only, accordingly IGST will be levied and not C plus S. इसी translation को और आगे बढ़ाते हैं, एक और example लेते हैं. Messrs. Fresh Foods is a registered caterer in the state of Rajasthan. They have been given a contract by Indian Railways to supply food for the passengers of Rajdhani Express on a journey which embarks from New Delhi and destined to Mumbai. The food packets are loaded in the train, let's say Jaipur, Rajasthan. The POS shall be state of Rajasthan. हमारा जो supplier है वो भी राजस्थान में registered है. Goods को load किया जाता है राजस्थान में ही. So accordingly POS क्या होगा? राजस्थान. And CGST and SGST will be charged from the Indian Railways. और यहाँ पर ना तो place of origin of train और ना place of destination important है. क्या important है? सिर्फ वहां से जहां पर goods को on board किया जा रहा है, यानी कि load किया जा रहा है. तो ये हमने अभी goods के case में जो हमारा domestic transactions में place of supply था उसको हमने understand किया. और मैंने आपको बताया कि section 10(1) के अंदर 5 clauses हैं. 5 clauses को हमने डिस्कस किया है, ए बी सी डी और ई. अब हम हमारे प्रेजेंटेशन की नेक्स्ट टॉपिक यानी कि प्लेस ऑफ सप्लाई इन केस ऑफ सर्विसेज
डोमेस्टिक ट्रांजेक्शन के बारे में चलते हैं। इसके लिए सेक्शन 12 देखना होगा आईजीएसटी एक्ट का, और सबसेक्शन 2 ऑफ सेक्शन 12 एक थंब रूल बताता है। थंब रूल क्या है? अकॉर्डिंग टू दिस थंब रूल, इन केस योर सर्विसेज आर नॉट कवर्ड अंडर सबसेक्शन सी टू 14 ऑफ सेक्शन 12, तो हमें सिर्फ एक ही रूल याद रखना है। अगर आप ये डिटरमाइन कर लेते हैं कि आपकी जो सर्विस है वो सबसेक्शन 3 से 14 में कवर नहीं हो रही है, तो आपको सिर्फ एक थंब रूल याद रखना पीयूएस डिटरमाइन करने के लिए। और वो थंब रूल ये है कि अगर आप किसी भी ऐसे रेसिपिएंट को सप्लाई कर रहे हैं जो जीएसटी में रजिस्टर्ड है, यानी कि B2B पर्सन है, तो उस केस में प्लेस ऑफ सप्लाई ऑफ सर्विस विल ऑलवेज बी द लोकेशन ऑफ दैट B2B पर्सन, और अगर आप B2C सप्लाई कर रहे हैं तो प्लेस ऑफ सप्लाई शैल बी लोकेशन ऑफ रेसिपिएंट वेयर एड्रेस ऑन रिकॉर्ड एग्जिस्ट एंड लोकेशन ऑफ सप्लायर इन अदर केसेस। यानी B2B के केस में तो उन्होंने ये रूल बना दिया है कि अगर आप अपनी सर्विस किसी B2B पर्सन को दे रहे हैं, तो आपकी सर्विस सबसेक्शन 3 से 14 में कहीं भी कवर्ड नहीं है, तो उस केस में POS उस B2B पर्सन की लोकेशन होगा। और B2C सप्लाई अगर हो रही है तो B2C के केस में आपको ये देखना होगा कि क्या एड्रेस ऑन रिकॉर्ड एग्जिस्ट करता है। अगर एड्रेस एग्जिस्ट करता है तब तो रेसिपिएंट की लोकेशन, और एड्रेस एग्जिस्ट नहीं करता है तो लोकेशन ऑफ सप्लाई भी आपका POS होगा। अकॉर्डिंगली यू विल डिसाइड वेदर टू चार्ज CGST, SGST और IGST। लेट्स टेक एन एग्जांपल टू अंडरस्टैंड दिस प्रोविजन। मिस्टर एक्स इज अ कंपनी सेक्रेटरी इन प्रैक्टिस प्रैक्टिसिंग जीएसटी रिटर्न फाइलिंग एंड कंसल्टेंसी सर्विसेज। ही इज रजिस्टर्ड इन दिल्ली एंड रेंडरिंग प्रोफेशनल सर्विस टू मेसर्स ABC कंपनी लिमिटेड रजिस्टर्ड इन मुंबई। अब यहां पर लोकेशन ऑफ सप्लायर दिल्ली में है और जिस कंपनी को सर्विस प्रोवाइड की जा रही है वो मुंबई में रजिस्टर्ड है। अब यहां पर POS क्या होगा? कंपनी सेक्रेटरी की सर्विस सबसेक्शन 3 से 14 में कवर नहीं होती है, तो यहां पर हमें कौन सा रूल लगाना होगा? सबसेक्शन 2 का थंब रूल। और थंब रूल क्या कहता है कि अगर किसी रजिस्टर्ड पर्सन को हमने सप्लाई दी है तो इन दैट केस उस रजिस्टर्ड पर्सन की जो लोकेशन है वही हमारे लिए POS होगी। सो अगर हम मिस्टर एक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो मिस्टर एक्स विल बी चार्जिंग IGST फ्रॉम ABC कंपनी लिमिटेड, बिकॉज इन दिस केस द प्लेस ऑफ सप्लाई शैल बी द लोकेशन ऑफ रेसिपिएंट दैट इज मुंबई, सो अकॉर्डिंगली IGST विल बी चार्ज। अगर इस एग्जांपल में ABC कंपनी लिमिटेड अनरजिस्टर्ड होता तो क्या सिचुएशन बनती? फिर उस केस में POS कैसे क्या होता? क्या CGST लगता या IGST लगाया जाता? फिर भी अभी मैंने आपको बताया था कि अगर अनरजिस्टर्ड पर्सन है तो उस केस में आपको दो चीज, एक चीज देखिए एड्रेस ऑन रिकॉर्ड। एग्जैक्टली, एड्रेस ऑन रिकॉर्ड अगर आपके पास है, यानी ABC कंपनी लिमिटेड ने आपको अपने स्टेट कोड के साथ एड्रेस दिया हुआ है, यू विल मेंशन इट ऑन योर टैक्स इनवॉइस एंड अकॉर्डिंगली यू विल बी चार्जिंग IGST। ऑन द अदर हैंड, इफ फॉर सम रीजन प्लेस ऑफ एड्रेस इज नॉट मेंशन, देन यू कैन चार्ज CGST एंड SGST। जो मैंने आपको 50,000 का रूल बताया था, दैट इज नॉट एप्लीकेबल हियर बिकॉज इट इज अ केस ऑफ सर्विसेज एंड वी आर टॉकिंग अबाउट सर्विसेज नाउ। आई होप दिस इज क्लियर। Then let's move on to the next provision, that is section 12 subsection 3. Subsection 3 of section 12 covers various services which are directly in relation to immovable property. जैसा आप स्लाइड पे देख सकते हैं कि immovable property के directly in relation में जो services covered हैं वो section 12(3) में provided हैं, जैसे कि architects, interior decorators, surveyor, engineer, estate agents, service by way of grant of rights to use immovable property. या किसी भी होटल, इन, गेस्ट हाउस, क्लब, कैंप साइट, हाउस बोट, वेसल, चाहे किसी भी नाम से उसे बोला जाए, अगर कोई अकोमोडेशन की फैसिलिटी प्रोवाइड की जा रही है तो वो भी सेक्शन 12(3) में कवर्ड है। इसी तरह अगर किसी मैरिज या रिसेप्शन या ऑफिशियल सोशल, कल्चरल, रिलीजियस या बिजनेस फंक्शन से रिलेटेड भी अगर कोई अकोमोडेशन प्रोवाइड किया जा रहा है तो दैट इज ऑल्सो कवर्ड इन सेक्शन 12(3). अब ये सारी सर्विसेज सेक्शन 12(3) में कवर्ड है, और इन सर्विसेज के केस में केवल एक ही रूल है, और वो रूल ये है कि आप केवल इमोबल प्रॉपर्टी की लोकेशन को ध्यान में रखते चलेंगे। जहां पर आपकी इमोबल प्रॉपर्टी की लोकेशन है वही आपका POS है, इररेस्पेक्टिव ऑफ वेदर द रेसिपिएंट इज B2B और B2C, से कोई फर्क नहीं पड़ता। रेसिपिएंट कौन है, B2B है, B2C, इट डजंट मैटर एट ऑल। व्हाट मैटर्स इज लोकेशन ऑफ इमोबल प्रॉपर्टी। लेट्स डिस्कस अ फ्यू प्रैक्टिकल एग्जांपल्स टू अंडरस्टैंड द प्रोविजंस ऑफ सेक्शन 12(3).
Messrs. XYZ Company Limited is engaged in the business of construction of residential complex. XYZ Company Limited एक ऐसी कंपनी है जो residential complex construction करती है और New Delhi में registered है. इन्होंने Mr. Y जो एक architect है New Delhi के, उनको engage किया है. इनका एक complex बनने वाला है मुंबई में. मुंबई में there is a residential complex project coming up. उसके लिए उन्होंने Mr. Y को architecture का assign किया है. तो यहाँ पर अब हमने देखा कि XYZ Company Limited और Mr. Y both are registered in New Delhi. So, should I charge GST or SGST or IGST? Why? Yes. Location, यहाँ पर immovable property की location देखी जाएगी. और हमने देखा कि architect is one of the services which are covered under section 12.3. तो आपको देखना पड़ेगा कि जो service है वो किस nature की है, क्या वो section 12.3 में fall करेगी या नहीं करेगी. सेक्शन 12.3 में फॉल करने वाली सर्विसेज को के केस में लोकेशन ऑफ इमोबल प्रॉपर्टी शेल ऑलवेज बी द पीयूएस. सो यहां पर सप्लायर और रेसिपिएंट दोनों न्यू दिल्ली में रजिस्टर्ड हैं. इवन देन वी आर चार्जिंग आईजीएसटी. सो अकॉर्डिंगली मिस्टर वाई विल बी चार्जिंग आईजीएसटी फ्रॉम एक्सवाईजेड कंपनी लिमिटेड. लेट्स टेक अनदर एग्जांपल टू अंडरस्टैंड अनदर एस्पेक्ट ऑफ सेक्शन 12.3 एंड दैट इज लोकेटेड टू Hotel accommodation. Messrs. XYZ Company Limited is a company registered in New Delhi. The company is organizing a residential campsite for its managerial staff at Manali, Himachal Pradesh. Manali ki kisi bhi exotic location par unhone ek hotel ka staying arrangement kiya hua hai apne managerial staff ke liye vacations par. Aur lekin jo hotel hai Manali ka wo billing karega company ko. Aur company kahan registered hai? New Delhi mein. तो अब आप मुझे बताइए कि इस केस में अगर हम मनाली का जो होटल है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से प्लेस ऑफ सप्लाई डिटरमाइन करें तो प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होगा? नो, यस इट विल बी इंट्रा बिकॉज़ लोकेशन ऑफ इमोबल प्रॉपर्टी होटल अकोमोडेशन जो है वो सेक्शन 12.3 में कवर्ड है. सो अकॉर्डिंगली प्लेस ऑफ सप्लाई विल बी हिमाचल प्रदेश ओनली एंड नॉट न्यू दिल्ली. Because as I said you, as I have told you earlier also, that for the purpose of section 12.3, it is really, it is irrelevant whether the recipient is a B2B or B2C. तो आपको देखना ही नहीं है कि recipient B2B होगा या B2C होगा. आपको सिर्फ एक चीज देखनी है कि location of immovable property कहाँ पर है. यहाँ पर कई बार गलतियाँ हो जाती है कि अगर suppose कोई hotel है उसको इस बात की जानकारी नहीं है तो he may be charging IGST just because की company ने उसको अपना GST number New Delhi का दिया है. But यहाँ पर प्लेस ऑफ सप्लाई प्रोविजन को ध्यान में रखा जाना चाहिए एंड उसके अकॉर्डिंग सीजीएसटी और एसजीएसटी ही चार्ज होगा. अब आप कह सकते हैं कि अगर एक्सवाईजेड कंपनी लिमिटेड के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये ट्रांजेक्शन तो उनके लिए बेनिफिशियल नहीं है. क्यों नहीं है बेनिफिशियल, कोई बता सकते हैं? सीजीएसटी का इनपुट नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा उनको. आईटीसी का बेनिफिट अवेलेबल नहीं होगा. ठीक है, तो एक ये आपने ट्रांजेक्शन देखा. अब उसके बाद हम इसी सेक्शन में अब हम आगे बढ़ते हैं. आई थिंक ये दिस मच इज क्लियर फॉर यू. अब हम बात करते हैं सेक्शन 12.4 की. सेक्शन 12.4 में परफॉर्मेंस बेस्ड सर्विसेज कवर की गई हैं. कुछ सर्विसेज ऐसी होती है जिन्हें सेक्शन 12.4 में इन्यूमरेट किया गया है एज परफॉर्मेंस बेस्ड सर्विसेज के रूप में. उनके लिए भी प्लेस ऑफ सप्लाई अलग बनाया गया जो आपको स्लाइड पे दिख रहा है. रेस्टोरेंट एंड कैटरिंग, पर्सनल ग्रूमिंग, फिटनेस, ब्यूटी ट्रीटमेंट, हेल्थ सर्विस इंक्लूडिंग कॉस्मेटिक एंड प्लास्टिक सर्जरी. अब यहां पर कौन सा रूल काम करेगा? क्योंकि ये परफॉर्मेंस बेस्ड सर्विसेज हैं, इसलिए जिस लोकेशन पर सर्विस परफॉर्म हो रही है वहां पर प्लेस ऑफ सप्लाई होगा. अब इसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा और क्या इसके इसको हम समझते हैं एग्जांपल से. सपोज एक बॉलीवुड एक्टर है जो मनाली हिमाचल प्रदेश में किसी फिल्म की शूटिंग करने जाते हैं. लेट्स अज्यूम ही इज रजिस्टर्ड इन महाराष्ट्र और उनका जो पर्सनल ग्रूमिंग एक्सपर्ट है वो भी महाराष्ट्र में ही रजिस्टर्ड है. Now, for the purpose of shoot at Manali and for get up required for the purpose of shoot, he takes his personal grooming expert with him, along with him to Manali. वो सीधे अपने personal grooming expert को मनाली ले जाते हैं कि वहीं shoot होना है और वहीं get up भी होना है. Now tell me, what shall be the POS in this case? Manali. So personal grooming expert दोनों महाराष्ट्र में registered है, but even then, इस provision के according, जहां सर्विस परफॉर्म हो रही है, पर्सनल ग्रूमिंग इज वन ऑफ द सर्विसेज विच आर इन्यूमरेटेड इन सेक्शन 12.4. सो अकॉर्डिंगली प्लेस ऑफ सप्लाई विल बी मनाली हिमाचल प्रदेश एंड अकॉर्डिंगली दिस पर्सनल ग्रूमिंग एक्सपर्ट विल बी चार्जिंग आईजीएसटी फ्रॉम दैट बॉलीवुड एक्टर. लेट्स टेक अनदर एग्जांपल. यू आर कंपनी सेक्रेटरी रजिस्टर्ड इन न्यू दिल्ली.
यू आर ऑफरिंग योर प्रोफेशनल सर्विसेज रेगुलरली टू अ क्लाइंट, आपका एक क्लाइंट है, वेल नोन क्लाइंट है, आप उसको रेगुलरली अपनी प्रोफेशनल सर्विसेज देते हैं, एंड एज अ गुडविल जेस्चर वन डे यू टेक हिम ऑन लंच टू अ रेस्टोरेंट इन गुड़गांव हरियाणा, रेस्टोरेंट इज रजिस्टर्ड अंडर जीएसटी इन द स्टेट ऑफ हरियाणा। अब मुझे आप ये बताइए कि रेस्टोरेंट बिलिंग करेगा तो वो आईजीएसटी चार्ज करेगा या नहीं करेगा? क्यों? यस, इन दिस केस आल्सो रेस्टोरेंट्स, इस केस में रेस्टोरेंट और कैटरिंग सर्विसेज को सेक्शन 12(4) में परफॉर्मेंस बेस्ड सर्विसेज इन्यूमरेट किया गया है। सो अकॉर्डिंगली यहाँ जो रेस्टोरेंट की सर्विस है वो परफॉर्म हो रही है गुड़गांव हरियाणा में, और रेस्टोरेंट भी गुड़गांव हरियाणा में रजिस्टर्ड है, इसीलिए इस केस में रेस्टोरेंट जब बिलिंग करेगा तो ही विल बी, इट विल बी चार्जिंग सीजीएसटी एंड एसजीएसटी इंस्टेड ऑफ आईजीएसटी। तो ये एक और एग्जांपल हमने सेक्शन 12(4) के पॉइंट ऑफ व्यू से हमने देखा। अब बात करते हैं Let's take another interesting example. Suppose Messrs Tasty Foods Limited is a proprietorship firm who are registered caterer in Mumbai. They got a contract from Mumbai-based business tycoon to supply catering services at his son's lavish wedding at New Delhi. Messrs Tasty Foods sends across his representative to supply catering at the marriage function. Tasty Foods Mumbai mein registered hai aur unko business tycoon dwara jo Mumbai mein bhi registered hai, न्यू दिल्ली में उनके सन की एक लेविश वेडिंग हो रही है, उस ओकेजन पर उनको कैटरिंग सर्विसेज देनी है न्यू दिल्ली में जहां वेडिंग फंक्शन होना है। तो इस केस में यूएस क्या होगा? दिल्ली, बिकॉज़ द सर्विसेज आर बीइंग परफॉर्मड इन न्यू दिल्ली। सो अगेन इन दिस एग्जांपल आल्सो यू सी दैट बोथ ऑफ बोथ द पर्संस आर रजिस्टर्ड इन मुंबई बट बिकॉज़ द प्लेस ऑफ सप्लाई इज फॉलिंग इन न्यू दिल्ली, दैट इज द प्लेस वेयर सर्विसेज आर परफॉर्मड, therefore IGST shall be charged. So again इस एग्जाम्पल में भी हमने देखा कि जो recipient है उसका B2B या B2C होना relevant नहीं है. What is relevant? Only the place where the services are being performed. Now having understood the concept of place of supply in case of these performance based services, I now move on to determination of place of supply in case of training and appraisal services under subsection 5 of section 12. लेकिन इससे पहले मैं आपको ये provision बताऊं, अभी तक आपने जो भी study किया या जो भी समझा है उसमें आपके दिमाग में ये बात कहीं ना कहीं घूम रही होगी कि जीएसटी तो destination based consumption tax है, सारे provisions वहीं पर लेके जा रहे हैं घुमा फिरा के जहां consumption हो रहा है चाहे वो goods हो या services हो। लेकिन अब मैं आपसे जो subsections 5, 6 and 7 डिस्कस करने वाला हूँ वहां पर थोड़ा सा आपको दिमाग को थोड़ा और ओपन करना पड़ेगा, बिकॉज़ यहाँ पे थोड़ा सा वेरिएशन आएगा। कुछ प्रोविजन ऐसे भी देखे हमने जहां पर B2B और B2C का कोई रेलेवेंस नहीं था, लेकिन अब हम जो प्रोविजन देखने वाले हैं सबसेक्शन 5, 6 एंड 7 ऑफ सेक्शन 12 में, वहां पर आपको कॉम्बिनेशन मिलेगा किसी किसी सेक्शन में, जहां पर कभी तो B2B की रेलेवेंस हो जाएगी, कभी अगर B2C है तो वापस वो घुमा के वही दे देंगे जी लोकेशन ऑफ सप्लाई कहाँ सर्विस परफॉर्म हो रही है। तो इसी बैकड्रॉप में और इसी माइंडसेट को लेकर हम आगे चलते हैं सबसेक्शन 5 की तरफ। सबसेक्शन 5 ऑफ सेक्शन 12 विद डील्स विद प्लेस ऑफ सप्लाई इन केस ऑफ ट्रेनिंग एंड परफॉर्मेंस अप्रेजल सर्विसेज। दिस प्रोविजन सेज दैट इन केस ऑफ ट्रेनिंग एंड परफॉर्मेंस अप्रेजल सर्विसेज POS शैल बी लोकेशन ऑफ B2B पर्सन। आप इसको थोड़ा ध्यान से आप समझिएगा, POS शैल बी लोकेशन ऑफ B2B, यहां पर हमें दो कंडीशंस में इस रूल को समझना पड़ेगा। पहला, जहां पर ये सर्विस किसी B2B पर्सन को दी गई है तो उस केस में तो POS उस B2B की लोकेशन ही होगी, और दूसरा अगर आपने किसी अनरजिस्टर्ड पर्सन को सर्विस दी है तो फिर आपका प्लेस ऑफ सप्लाई वो प्लेस होगा जहां पर कि सर्विस को एक्चुअली परफॉर्म किया गया है। तो यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि देयर आर टू सेपरेट इंग्रेडिएंट्स ऑफ दिस पर्टिकुलर सबसेक्शन। One ingredient says POS in the case of B2B and another ingredient place of supply in case of B2C person. Dono alag alag situations hogi. Let's take an example to understand this. Messrs XYZ Limited is company registered in New Delhi. It organizes GST training workshop for its managerial staff at Mumbai
एंड फॉर दिस पर्पस एंगेज द सर्विसेज ऑफ मेसर्स एबीसी एंटरप्राइजेस आल्सो रजिस्टर्ड इन न्यू दिल्ली। अपने स्टाफ को ट्रेन करने के लिए उन्होंने जो कॉन्ट्रैक्ट दिया है एबीसी एंटरप्राइजेस को, वो भी न्यू दिल्ली में रजिस्टर्ड है और कंपनी भी न्यू दिल्ली में रजिस्टर्ड है। अब ट्रेनिंग कहां पर होनी है? मुंबई में। अब आप मुझे बताइए कि आपके हिसाब से पीओएस क्या होना चाहिए इस केस में? न्यू दिल्ली। व्हाई डू यू से दैट? यस। अब यहां पर सप्लाई अगर किसी बीटूबी को की जा रही है तो बीटूबी पर्सन की जो लोकेशन है दैट विल बी द पीओएस। सो यहां पर जब हम बीटूबी को बीटूबी रेसिपिएंट अगर हमारा, तो फिर जहां पर जिस लोकेशन पर हमारी सर्विस परफॉर्म हो रही है वो रिलेवेंट हो जाती है। सर्विस परफॉर्म हो रही है मुंबई में, लेकिन चूंकि हमारा जो रेसिपिएंट है वो बीटूबी है, तो उसकी जो लोकेशन है इट शैल बी द प्लेस ऑफ सप्लाई। आप इसी एग्जांपल में अगर आपका आंसर क्या होगा अगर एक्स वाई जेड लिमिटेड अनरजिस्टर्ड पर्सन है, तो एक्स वाई जेड लिमिटेड रजिस्टर्ड है मुंबई, बिकॉज अब इस केस में जो प्लेस ऑफ सप्लाई होगा इट शैल बी द प्लेस वेयर सर्विसेज आर बीइंग परफॉर्म। सर्विस कहां परफॉर्म हो रही है? मुंबई में, और हमारा जो रेसिपिएंट है वो अनरजिस्टर्ड है। तो यहां पर दोनों कॉम्बिनेशन को हमें लेकर चलना पड़ेगा। तो दिस इज सेक्शन 12(5). इसी सिलसिले में एक और एग्जांपल लेते हैं इसको फर्दर अंडरस्टैंड करने के लिए। मिस्टर एक्स इज अ वेल नोन जीएसटी ट्रेनर। ही रेगुलरली ऑर्गेनाइजेस जीएसटी ऑनलाइन क्लासेस फॉर द बेनिफिट्स ऑफ प्रोफेशनल्स अक्रॉस द कंट्री। ही इज रजिस्टर्ड इन द स्टेट ऑफ राजस्थान, लेट्स से जयपुर, फ्रॉम वेयर ही रेंडर्स जीएसटी ट्रेनिंग ऑनलाइन थ्रू जूम प्लेटफॉर्म। फिजिकली नहीं देते हैं ट्रेनिंग, जूम प्लेटफॉर्म के थ्रू ऑनलाइन सैटेलाइट ट्रेनिंग क्लासेस ऑर्गेनाइज करते हैं जीएसटी पार्टिसिपेंट्स के लिए, एंड पार्टिसिपेंट्स आर स्कैटर्ड अक्रॉस द कंट्री। अज्यूमिंग दैट ऑल पार्टिसिपेंट्स आर बी2सी पर्संस, द प्लेस ऑफ सप्लाई फॉर मिस्टर एक्स विल बी द प्लेस फ्रॉम वेयर सर्विसेज आर बीइंग परफॉर्म्ड। सो इन दिस केस पीओएस क्या होगा? जहां से सर्विस परफॉर्म की जा रही है, सर्विस कहां से परफॉर्म की जा रही है? ऑनलाइन हो रही है, जयपुर राजस्थान। तो पीओएस विल बी राजस्थान। और अगर इन जीएसटी ट्रेनर को बिलिंग करनी हो तो यू विल बी चार्जिंग सीजीएसटी एंड एसजीएसटी। विद दिस नाउ लेट्स मूव ऑन टू सबसेक्शन 6 ऑफ सेक्शन 12 व्हिच डील्स विद प्लेस ऑफ सप्लायर रूल्स इन केस ऑफ सर्विसेज बाय वे ऑफ एडमिशन टू कल्चरल आर्टिस्टिक स्पोर्टिंग साइंटिफिक एजुकेशनल एंटरटेनमेंट इवेंट और अम्यूजमेंट पार्क। अब इससे पहले कि मैं आपको सबसेक्शन 6 के बारे में बताऊं, सबसे पहले एक चीज ये जान लीजिए कि हम इस सेक्शन के बाद सबसेक्शन 7 भी डिस्कस करने वाले हैं। और आपको ऐसा हो सकता है कि आपको लगे कि कुछ वर्ड्स ऐसे हैं या कुछ सर्विसेज ज्यादा जो सबसेक्शन 7 में भी कवर हो रही है और सबसेक्शन 6 में भी कवर हो रही है, तो फिर दोनों में फर्क क्या है? फर्क ये है कि सबसेक्शन 6 तो केवल एडमिशन वाली एडमिशन रिलेटेड सर्विसेज को ही कवर करता है और सबसेक्शन 7 ऑर्गेनाइजेशन सर्विसेज को भी कवर करता है। यहाँ पर सर्विसेज तो वही है, कल्चरल आर्टिस्टिक स्पोर्टिंग साइंटिफिक एजुकेशनल जो हमें सबसेक्शन 7 में भी लेंगे, लेकिन वहां पर जो हमारा ट्रिगर पॉइंट है वो ऑर्गेनाइजिंग है और यहाँ पर ट्रिगर पॉइंट है एडमिशन। ये डिस्टिंक्शन हमें समझना जरूरी है। और इस सबसेक्शन में भी सबसे पहले आप अम्यूजमेंट पार्क को अलग कर दीजिए फॉर द ईज ऑफ अंडरस्टैंडिंग। अम्यूजमेंट पार्क के केस में इन्होंने पीओएस को बताया है कि जहां पर अम्यूजमेंट पार्क लोकेटेड है वही आपका पीओएस होगा। सो सपोज इफ यू आर कमिंग ऑल द वे फ्रॉम न्यू दिल्ली टू मुंबई, एसएल वर्ल्ड में आप जाते हैं मुंबई में, एंड एसएल वर्ल्ड की जो बिलिंग होगी इफ यू आर रजिस्टर्ड इन न्यू दिल्ली देन एसएल वर्ल्ड विल बी चार्जिंग सीजीएसटी एंड एसजीएसटी फ्रॉम यू, नॉट आईजीएसटी, बिकॉज़ द प्लेस ऑफ सप्लाई इन केस ऑफ अम्यूजमेंट पार्क शैल बी द लोकेशन ऑफ सच अम्यूजमेंट पार्क। सो लेट्स अंडरस्टैंड द प्रोविजंस ऑफ सबसेक्शन 6 विद द हेल्प ऑफ एग्जांपल्स। देयर इज एन एजुकेशनल सेमिनार being organized by a company registered in New Delhi at Mumbai. Company registered है New Delhi में, एक educational seminar हो रहा है Mumbai में। अब यहाँ पर POS क्या होगा? POS shall be Mumbai, Maharashtra, where such event is being held. क्योंकि subsection 6 of section 12 में place of supply वो location होती है जहाँ पर event actually held हो रहा है। तो यहाँ पर event Mumbai में held हो रहा है, तो अकॉर्डिंगली पीओएस विल बी मुंबई एंड आईजीएसटी शैल बी लेविड फ्रॉम द पार्टिसिपेंट्स। अगर इसकी एडमिशन फीस में जो जीएसटी चार्ज होगा वो आईजीएसटी होगा बिकॉज इट विल बी कवर्ड बाय सबसेक्शन 6। लेट्स टेक अनदर एग्जांपल।
IPL is an annual T20 tournament which is played across various venues in the country. IPL हम सभी जानते हैं BCCI द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है. अगर BCCI न्यू दिल्ली में रजिस्टर्ड है और एक IPL का मैच पुणे महाराष्ट्र में होना है, उसके लिए टिकट सेल किए जा रहे हैं, तो उस केस में प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होगा और क्या चार्ज किया जाएगा फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ BCCI? महाराष्ट्र, क्योंकि हमने देखा कि सबसेक्शन 6 में स्पोर्टिंग इवेंट भी कवर्ड है और IPL एक स्पोर्टिंग इवेंट है. तो वो कहते हैं कि स्पोर्टिंग इवेंट के केस में जहां पर वो इवेंट होल्ड हो रहा है उसी को आप POS मानिए. तो यहां पर POS महाराष्ट्र होगा जहां पर कि ये इवेंट हो रहा है, यानी कि मैच हो रहा है. अब मूव ऑन करते हैं सबसेक्शन 7 पर. This talks about place of supply in case of services provided by way of organization of cultural artistic. जैसा मैंने आपको पहले कहा था, ये words आपको वापस मिल रहे होंगे, लेकिन यहाँ पर एक trigger point क्या है, organization. वहाँ मैं देखा था admission, including supply of services in relation to conference, fair, exhibition, celebration, etc. Here, अब यहाँ पर फिर वही बात आ जाती है जो मैंने आप पहले भी आपसे कही, subsection 5, 6, 7 को study discuss करने से पहले यहाँ पर फिर एक variation है. Variation ये है कि B2B और B2C पे डिपेंड करेगा हमारा प्लेस ऑफ सप्लाई. इन केसेस में अगर B2B पर्सन को आपने सर्विस प्रोवाइड की है तो लोकेशन ऑफ B2B पर्सन शैल बी द प्लेस ऑफ सप्लाई, एंड इन केस ऑफ अनरजिस्टर्ड सप्लाई इट शैल बी द लोकेशन वेयर सच इवेंट इज एक्चुअली हेल्ड. लेट्स टेक अ फ्यू एग्जांपल्स टू अंडरस्टैंड द प्रोविजन. मिस्टर कपिल शर्मा, द कॉमेडियन रजिस्टर्ड इन जलंधर, organizes comedy show in Mumbai. Kapil Sharma ko suppose ek koi wedding ceremony hone wali hai Bollywood actor ke son ki Mumbai mein, aur wo Jalandhar mein registered hai aur us Bollywood actor ke behalf pe wo ek comedy show organize karte hain Mumbai mein. To ab agar Kapil Sharma ko billing karni ho to kya hona chahiye unki billing, kyunki yahan par place of supply Mumbai hoga because he is providing services to a registered person. And in case of registered person, as I told you earlier, the place of supply shall be the location of the recipient. Let's take another example. Messrs. Premium Clothing Limited is a company engaged in designing and manufacturing designer apparels in the state of Gujarat. A company hai jo designer apparel ke business mein engaged hai in the state of Gujarat. It has engaged Messrs. Event Organizers to host an exhibition cum event. एक event organize करवाना चाहते हैं वो Messrs. Event Organizers से, और वो event होना है मुंबई में exhibition में. तो अब ये event organizers जो हैं वो billing करेंगे premium clothing को. तो Messrs. Event Organizers के लिए place of supply क्या होना चाहिए? Again it will be Mumbai because of the recipient being a registered person. Let's take another example. Mr. Raj is located in Jaipur, Rajasthan. He engaged Messrs. Evershine Group, registered in Chennai, to organize marriage function of his daughter to be held at Hotel Taj, Chennai. Assuming Mr. Raj is a B2C person, what shall be the POS? Abhi B2C ke case mein humne kya provision padha hai? Subsection 6 में, sorry subsection 7 में, yes. तो services यहाँ पर कहाँ perform हो रही है? नहीं sorry services नहीं, event is held. तो event is going to be held, marriage function कहाँ होना है? Taj Hotel Chennai में. So accordingly, Evershine Group भी Chennai में registered है, recipient तो unregistered person है, so he will be charging IGST. Sorry CGST and IGST. So having understood this provision, अभी आपने देखा होगा कि हम थोड़ा थोड़ा जैसे जैसे आगे बढ़ते गए कुछ provisions tough भी होते गए हैं. तो ये place of supply थोड़ा ऐसे ही है, हालांकि इसमें important भी उतना ही है. तो जैसा मैंने पहले भी कहा था आपसे शुरू में कि GST की practice challenging भी है और rewarding भी है, और अभी हम लोग 5 years complete कर चुके हैं GST में, and we are moving basically from compliance to litigation. क्योंकि अब जो litigation आने वाले वक्त में शुरू हो चुका है और 5 years के बाद बहुत सी scrutiny and assessment शुरू हो चुके हैं जो कि अब राउंड द कॉर्नर भी है. तो अब उसी हिसाब से अगर आपको जीएसटी में प्रैक्टिस करनी है तो यू हैव टू बी वेरी थरो विद द लॉ, बिकॉज अगर आप लॉ को नहीं समझेंगे तो इट विल बी वेरी डिफिकल्ट फॉर यू टू डिफेंड योर क्लाइंट एंड इवन फाइल योर जीएसटी रिटर्न्स प्रॉपर्ली. तो इसी बैकड्रॉप में अब हम सबसेक्शन 8 की तरफ चलते हैं.
दिस प्रोविजन डील्स विद प्लेस ऑफ सप्लाई इन केस ऑफ गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी जीटीए, जीटीए के बारे में आपने सुना होगा, इंक्लूडिंग बाय मेल और कुरियर। तो ये सबसेक्शन 8 क्या कवर करता है, प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होगा गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी केस में, मेल के केस केस में और कुरियर के केस में। इट सेज दैट वेयर सर्विसेज बाय वे ऑफ ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स इंक्लूडिंग बाय मेल और कुरियर इज प्रोवाइडेड टू अ रजिस्टर्ड पर्सन, अगेन सेम रूल, ये शैल बी द लोकेशन ऑफ रेसिपिएंट, और अगर किसी अनरजिस्टर्ड पर्सन को किया जाता है तो लोकेशन एट विच गुड्स आर हैंडेड ओवर फॉर देयर ट्रांसपोर्टेशन शैल बी द पीओएस। यानी अगर बीटूबी रेसिपिएंट है तब तो बीटूबी की लोकेशन हो जाएगी, और अगर अनरजिस्टर्ड पर्सन की रेसिपिएंट है तो जिस लोकेशन पर गुड्स को एक्चुअली ट्रांसपोर्टेशन के लिए हैंड ओवर किया गया था वो प्लेस ऑफ सप्लाई होगा, जब हम ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज का प्लेस ऑफ सप्लाई डिटरमाइन करेंगे। Let's take an example to understand this concept. Messrs. All India Logistics Private Limited, registered in Haryana, is engaged by Messrs. ABC Corporation, also registered in Haryana, to supply goods to the business place of dealer at Surat, Gujarat. All India Logistics एक logistics company है, उनको engage किया है ABC Corporation ने, वो भी हरियाणा में ही registered है, लेकिन goods की supply कहाँ पर होनी है, Surat, Gujarat में। तो अब यहाँ पर place of supply क्या होगा, keeping in view the provisions of subsection 8, जो here the POS will be location of recipient that is Haryana and accordingly CGST and SGST shall be charged. If in the above example under that, अब एक चीज और समझ लीजिए कि हम जब goods transport agency की बात करते हैं तो अभी मैंने आपको कहा कि recipient अगर आपका B2B है तो उसकी location POS होगी, अगर अनरजिस्टर्ड है तो जिस पर्टिकुलर लोकेशन पर उसको हैंडओवर किया जाता है वो पीएस मानी जाएगी। तो बात यहाँ पर आ रही है कि रेसिपिएंट कौन है जीटीए का, हु इज द रेसिपिएंट ऑफ गुड्स एंड ट्रांसपोर्ट एजेंसी, क्या जिसने कंसाइनमेंट ऑर्गेनाइज किया है वही रेसिपिएंट माना जाता है या कुछ और भी इसमें इंक्लूडेड है। इसको आप रिवर्स चार्ज के साथ भी जोड़ के देखेंगे क्योंकि सेक्शन 9(3) में जो रिवर्स चार्ज है दिस इज मैंडेटरी अंडर सेक्शन 9(3), और वो रिवर्स चार्ज के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपका ये डिटरमिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हु इज द रेसिपिएंट ऑफ जीटीए सर्विसेज, क्योंकि जीटीए सर्विसेज का जो रेसिपिएंट होता है ही इज रिस्पॉन्सिबल फॉर पेइंग रिवर्स चार्ज अंडर सेक्शन 9(3). तो अब रेसिपिएंट कौन होगा इसका डिटरमिनेशन कैसे करें, देखिए कुछ ट्रांजेक्शन ऐसे होते हैं जिसमें सप्लायर द्वारा ही फ्रेट पे किया जाता है उस केस में, और कंसाइनमेंट नोट सप्लायर के नाम पर ही बनता है उस केस में, तो जीटीए सर्विसेज का जो रेसिपिएंट है वो सप्लायर ही होगा। और कुछ केसेस ऐसे होते हैं जिसमें फ्रेट रेसिपिएंट को देना होता है, उसकी जो ट्रांसपोर्टेशन है वो तो सप्लायर ने अरेंज कर दी है, लेकिन जो फ्रेट पे करने के लिए लायबल होगा वो सप्लायर नहीं बल्कि रेसिपिएंट होगा, रेसिपिएंट ऑफ गुड्स होगा। तो उस केस में जहां पर फ्रेट पे किया जाता है, जिस पर्सन द्वारा फ्रेट पे किया जाता है उसी को जीटीए सर्विसेज का रेसिपिएंट माना जाता है, और रिवर्स चार्ज की लायबिलिटी भी उसी पर्सन पर आती है, इस चीज को आप ध्यान रखें। एज पर नोटिफिकेशन नंबर 13/2017 डेटेड 20th June 2017 द पर्सन हु पेस और इज लायबल टू पे फ्रेट, जो फ्रेट पे करता है या फ्रेट पे करने के लिए लायबल है, शैल बी ट्रीटेड एज रेसिपिएंट ऑफ सर्विस और अकॉर्डिंगली ही शैल बी लायबल फॉर पेइंग रिवर्स चार्ज ऑन जीटीए सर्विसेज अंडर सेक्शन 9(3). देयरफॉर इन आवर एग्जांपल, अभी जो हमने एग्जांपल लिया, इफ फ्रेट इज लायबल टू बी पेड बाय अ डीलर इन गुजरात ही शैल बी डीम्ड टू बी द रेसिपिएंट ऑफ जीटीए सर्विस एंड अकॉर्डिंगली शैल पे आईजीएसटी एज रिवर्स चार्ज ऑन फ्रेट। जब आप जीटीए सर्विस के रेसिपिएंट का डिटरमिनेशन कर लेते हैं तो आपको ये देखना होता है कि उसके पॉइंट ऑफ व्यू से रिवर्स चार्ज किस हेड में जमा होगा, आईजीएसटी में या सीजीएसटी और एसजीएसटी में। कई जगह कई बार इस बारे में भी गलती होती है और मिसकंसेप्शंस होते हैं, तो जनरली सीजीएसटी एसजीएसटी लगा दिया जाता है, पर ये भी देखना होगा कि सीजीएसटी और एसजीएसटी लगना हमेशा जरूरी नहीं है, ट्रांजेक्शन में भी आईजीएसटी ऑल्सो। अब आई एम कमिंग टू द एंड ऑफ माई प्रेजेंटेशन, बट बिफोर आई एंड माई प्रेजेंटेशन लेट मी मेक इट वेरी क्लियर दैट POS provisions are not relevant for determining the liability to register under GST. Place of supply के जो भी provisions मैंने आपके साथ discuss किए हैं, चाहे वो goods के हो, services हो, they do not affect the liability to register under GST. Place of supply का जो provision है, वो सिर्फ आपको ये बताता है कि कब आप अपनी supply को interstate मानेंगे और कब intrastate मानेंगे।
आपकी जो जीएसटी में रजिस्टर करने की जो लाइबिलिटी आती है वो सेक्शन 22, 23 और 24 ऑफ द सीजीएसटी एक्ट रीड विथ नोटिफिकेशंस आती है. फॉर एग्जांपल इफ यू टेक द एग्जांपल ऑफ रेंटिंग ऑफ इनवेट प्रॉपर्टी विच हैपेंस टू बी लोकेटेड इन अ स्टेट अदर देन द स्टेट, आप जिस स्टेट में नॉर्मली रजिस्टर्ड है उस स्टेट से अलग किसी स्टेट में आपकी इनवेट प्रॉपर्टी लोकेटेड है और वो रेंटल रेंट पे है, तो उस केस में क्या अब आपका जो प्लेस ऑफ सप्लाई हो, तो आपने पढ़ा कि इमोबाइल प्रॉपर्टी की जब रेंटिंग होती है या इमोबाइल प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो भी सर्विस है, तो उस केस में प्लेस ऑफ सप्लाई हमारा क्या होता है, लोकेशन ऑफ इमोबाइल प्रॉपर्टी. अब मेरा पीओएस तो वहां फॉल कर गया, क्या मुझे उस स्टेट में राजस्थान में रजिस्टर्ड हूँ, मेरी एक इमोबाइल प्रॉपर्टी है, सपोज एक फ्लैट है, फ्लैट तो नहीं कहेंगे क्योंकि वो रेजिडेंशियल एग्जेम्प्टेड है, सपोज एक कमर्शियल प्रॉपर्टी है मुंबई महाराष्ट्र में, वहां उसको मैं रेंट पे दे देता हूँ. अब मेरे को जो रेंटल इनकम आ रही है, I have to show it in my GST returns as well. So, how I will show this transaction in my GST return, whether I will need to take the separate registration under this in the state of Maharashtra or not. Think and let tell me. आपकी प्रॉपर्टी महाराष्ट्र में सिचुएटेड है, आप राजस्थान में रजिस्टर्ड हैं, जस्ट बिकॉज योर प्रॉपर्टी आपका जो पीओएस है वो मुंबई महाराष्ट्र में फॉल कर रहा है, क्या आपको रजिस्ट्रेशन लेने की लायबिलिटी आएगी, सेपरेट रजिस्ट्रेशन इन मुंबई महाराष्ट्र, व्हाट डू थिंक अबाउट इट? द आंसर इज नो, यू आर नॉट एट ऑल रिक्वायर्ड टू टेक सेपरेट रजिस्ट्रेशन एट ऑल प्लेसेस वेयर योर इमोबाइल प्रॉपर्टी इज लोकेटेड. इसका रीजन ये है कि यू डू नॉट हैव एनी प्लेस ऑफ बिजनेस, यू आर जस्ट हैविंग अ immovable property in the state of Maharashtra, you are not having any fixed establishment or place of business, जो कि एक important requirement है registration की. So the location of supplier of services shall continue to be the origin state. That's the point which I am trying to make out. So with this, I now come to the end of my presentation. On place of supply provisions in case of goods and services domestic transaction, and please note that in this presentation I have not included purposefully subsections 9 to 13 of section 12. Section 12 is otherwise very lengthy section, it is not divided into 13 subsections, but I have discussed with you only 8 subsections. 9 to 13 I have left out purposefully because they call for much lengthier discussion and are generally not much applicable in general practice of GST. So thank you very much.